हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं आज आपको खांसी की दवा बताने जा रही हूँ जो घर में ही रखी हुई सामग्री से बनाई जा सकती है और बहुत ही आसान तरीके से जो कुछ ही मिनटों में बन जाती है। और कितनी भी तेज खांसी अगर आ रही हो, सूखी खांसी या कैसी भी खांसी हो, जुकाम सही हो या ऐसे भी, ये बहुत फायदेमंद होती है। मसाला है जो खड़ा गरम मसाला हम घर में मंगा के रख लेते हैं सब्जी के लिए। इसमें सब कुछ होता है। इसमें देखिए लौंग भी रहती हैं जो इसमें आराम से, जिसमें फूल होता है लौंग, जिन जिन लौंगों में फूल होता है, जैसे ये लौंग है, ये लौंग है, ये इस तरह की लौंग हम 5 लौंग ले लेंगे और इन्हीं को लौंग हमने निकाल ली हैं और इनको अब हम भूनने जा रहे हैं। ये हमारा तवा गरम हो चुका है और इसमें हम ये जो 5 लौंगे लिए हैं और इसमें हम डालने जा रहे हैं। इनको हम ऐसे करके भून लेंगे। देखिए अब ये छोटी छोटी लगी रही थी, लेकिन जब इनको हम भूनेंगे तो काफ़ी ये फूल आती हैं। देखिए ये पहले कितनी छोटी छोटी लौंग लग रही थी और ये पक चुकी हैं तो कैसे सूझ आई हैं। अब ये हमारी लौंग पक चुकी हैं। अब हम जो है गैस को बंद कर देते हैं। ये जो लौंग है, लौंग में जो फूल लगा हुआ था, अब ये फूल को हम निकाल देंगे, इसको हटा देंगे पूरा। ये फूल को केवल ये लौंग लौंग रखेंगे। इसमें ये जितने भी ये फूल हैं इसके सब फूल हटा देंगे। अब इसको हम इससे कूट लेते हैं। ये हमारी लौंग पूरी तरह से पीस चुकी है, एकदम बारीक है। देखिए और इसको ये हम पीस चुके हैं। अब ये लौंग को, जो पीसी हुई लौंग है, इसको इस चम्मच में रख लेते हैं। अब ये जो पीसी हुई लौंग है, इसमें जो शहद है, अब ये शहद को हम इसमें मिला लेते हैं। अब देखिए ये शहद कैसे इसमें मिल चुका है। अब ये शहद को और ये लौंग और ये शहद हुई भुनी हुई लौंग है, ये दोनों को मिक्स करके अब किसी को भी खांसी आए तो उसको खिला देंगे खाली मुंह, सुबह खाली पेट और शाम को, और ऐसे भी बीच में खिला देंगे तो इससे खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है और घर में आसानी से कहीं जाना भी नहीं पड़ा और घर में दवा भी बन गई। इसके लिए केवल खांसी के लिए हमको जाना भी पड़ता है अस्पताल भी, और इस समय कहीं जाने में दिक्कत भी होती है क्योंकि इस समय लॉकडाउन चल रहा है, तो हम घर ही में बना लेंगे। अभी हमारा पूरी तरह से जो खांसी की दवा जो हम बना रहे थे ये बन चुकी है। अब इसको हम किसी को भी खिला सकते हैं और आराम से, ये बहुत फायदा भी करती है। अगर ये हम ये चाहते हैं कि इसको इस लॉकडाउन में अगर किसी को खांसी आ रही हो तो एक बार इसको जरूर बना करके। अगर हमारी वीडियो यह आपको पसंद आई हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।